थोड़ी लगता है यूट्यूब को समझ ही नहीं आ रहा कि बनाना क्या है कि वो मिला मिला के डाल रहे वीडियो यहाँ पे पूछना रहे वहाँ पूछना रहे। हाँ हो सकता है कि मैं चैनल ड्रॉप करते हुए यूट्यूब पता नहीं। हाँ तो मैं सपोर्ट चाहिए थोड़ा तो सपोर्ट कर दो शेयर कर दो क्या कि आगे बढ़ना है यार। तुम लोग एक प्रॉब्लम होगा तो उसको सोल्व करने के लिए बोलना हमको मैसेज करना कमेंट सेक्शन में और उसको हम देख के जो सही रहेगा लगेगा हमको सही है उसको ऊपर बात करेंगे और उसको सॉल्व करेंगे। मेरा पहला वॉइस ओवर है, मजाक मत उड़ाना यार कोई। हाँ आवाज़ भी थोड़ा ख़राब है, धीरे धीरे ठीक कर लेंगे इसको, ठीक है।